नेक्स्ट हम नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे, जो कोल्ड, कफ एंड ब्रीदिंग से रिलेटेड जो प्रॉब्लम हो रहा है उसको रिड्यूस करने में। जैसे हॉट फुट आर्म बाथ से कोल्ड कफ में हमको रिलीफ मिलता है। ये ब्रोंकियल्स को डायलेट करने का काम करता है, जिससे कि हमको ब्रीदिंग केसों में भी हेल्प मिलता है। जिंजर ओनियन रैप चेस्ट हम अप्लाई करते हैं। जो जिंजर जो होता है एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, और अगर हमारे चेस्ट में, लंग्स में इन्फ्लामेशन हो रहा है उसको रिड्यूस करने में हेल्प करता है। सेम फेशियल स्टीम, अगर म्यूकस ज़्यादा जमा हो गया हो तो उसको एलिमिनेट करने के लिए फेशियल स्टीम यूकेलिप्टस ऑयल के साथ हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट पार्ट के लिए अगले रील को हम देखेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड विद अस।